Hello everybody, welcome again to your favorite channel for NEET Biology Preparation, the Bio World. Ladies and gentlemen, हम लोगों ने चैप्टर स्टार्ट किया है, चैप्टर बॉडी फ्लूइड एंड देयर सर्कुलेशन। और इस पर्टिकुलर चैप्टर में हम वन बाय वन धीरे धीरे एक एक वीडियो कंप्लीट करते करते हम आज के वीडियो नंबर 22 पे आए हैं। वीडियो नंबर 22 में हम लोग एग्जैक्टली क्या बात करने वाले हैं? वीडियो नंबर 22 में हम लोग बात करने वाले हैं हार्ट साउंड के बारे में। तो सबसे पहले ये सुनिए कि हार्ट साउंड क्या होता है। साउंड का मतलब होता है आवाज, और जब ये आवाज आपके दिल से आती है तो इसको हम हार्ट साउंड कहते हैं। यस सर, नॉट जोकिंग, सीरियसली। जब आपका हार्ट बीट करता है during the beating of the heart, during the heartbeat, there is always a release of sound। वो आवाज निकलती है, लेकिन अगर आप उस आवाज को सुनना चाहते हैं तो आपको you have to keep the ear close to the chest। अगर आप अपने कान को चेस्ट के नजदीक लेके जाएंगे, ऑब्वियसली आप खुद के कान को चेस्ट के नजदीक नहीं लेके जा सकते हैं, बट यू कैन लिसन टू द हार्ट ऑफ द अदर पर्सन। इज दैट क्लियर? सो ये एक तरीका है हार्ट साउंड को सुनने का। दूसरा तरीका ये होता है यू कैन यूज द मशीन इक्विपमेंट। इक्विपमेंट क्या होता है? ये ना जो भी आवाज होगी ना उसको फाई कर देता है, मैग्नीफाई कर देता है, मतलब आवाज को बढ़ा देता है। यस सर, अगर छोटी सी आवाज होगी टन तो उसको टन, यू अंडरस्टैंड? इज दैट क्लियर? तो मैग्नीफाई करता है, मैग्नीफाई। तो फिजिक्स में आप सीखोगे ऐसी चीज जो साउंड की फ्रीक्वेंसी को, साउंड की आवाज को बढ़ा देती है, उसको क्या कहते हैं? फ्यूचर में आप जरूर सीखेंगे। फिलहाल हम लोग बात करते हैं कि ड्यूरिंग हार्ट बीट, यस सर, बात करते हैं नंबर 1 पॉइंट, ड्यूरिंग हार्ट बीट। जब हार्ट बीट होता है देयर इज ऑलवेज अ रिलीज ऑफ साउंड। There is always a sound. This sound can be heard by stethoscope. Because it is going to magnify the sound. Because it is always going to magnify the sound. Yes sir. अब हार्ट में किस तरीके की आवाज आती है और ये आवाजें कितनी होती हैं, तो आप समझ लीजिए हार्ट साउंड जो होता है वो दो टाइप का होता है, दो होते हैं। साउंड नंबर 1 इसको हम S1 बोलते हैं, और साउंड नंबर 2 इसको हम S2 बोलते हैं। तो मैं उसको मेंशन करता हूं। हार्ट साउंड्स, यस सर, ये जो हार्ट साउंड होता है ये दो टाइप का होता है। एक को हम बोलते हैं S1 और एक को हम बोलते हैं S2। ये जो S1 है इसको हम बोलते हैं फर्स्ट हार्ट साउंड। सो दिस इज फर्स्ट हार्ट साउंड, इसको हम बोलते हैं फर्स्ट हार्ट साउंड। यस सर। और इसको हम बोलते हैं obviously second heart sound. I know, second heart sound। क्या बात है? फर्स्ट हार्ट साउंड एंड सेकेंड हार्ट साउंड, तो ये दोनों साउंड के बारे में हमको अपने सिलेबस में सीखना है। जब हम लोग फर्स्ट हार्ट साउंड के बारे में बात करते हैं तो ये जो फर्स्ट हार्ट साउंड है ये साउंड होता है लब होता है। बहुत सारी किताबों में खाली LUB सिंगल भी बताया जाता है, बहुत सारी किताबों में डबल B है, बट उसका मीनिंग एक ही होता है, लब साउंड। एंड देयर इज अ डब साउंड। यस सर, देयर इज अ लब साउंड एंड देयर इज अ डब साउंड। हम लोग क्या करते हैं, हम एक ही लिखते हैं। यस सर, देयर इज अ लब साउंड। साउंड नंबर 1 होता है उसको हम लोग लब साउंड बोलते हैं, और साउंड नंबर 2 को हम लोग डब साउंड बोलते हैं। लब डब लब डब लब डब लब डब, ये रिदमिक तरीके से आपके हार्ट में होते रहता है। यस, लब डब लब डब लब डब लब डब लब डब, ये रिदमिक तरीके से ये दोनों आवाजें आती रहती है। जरा सीखने की कोशिश करते हैं कि लब साउंड और डब साउंड में क्या डिफरेंस है, ये आवाजें
क्यों निकलती है? ये आवाज निकलती है बिकॉज ऑफ क्लोजिंग ऑफ द वॉल। लब साउंड निकलता है जब बाइकस्पिड वॉल और ट्राइकस्पिड वॉल दोनों को हम एक साथ बोलते हैं एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल, क्योंकि ये दोनों वॉल एट्रियम को वेंट्रिकल में ओपन करते हैं। सो व्हाइल द क्लोजिंग ऑफ एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल दैट इज नथिंग बट द बाइकस्पिड वॉल एंड ट्राइकस्पिड वॉल, एंड इसके साथ ड्यूरिंग द वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्शन, जब वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट होगा तो ये आवाज आती है। मतलब इस साउंड को रिलीज होने में तीन चीजों का हाथ है, बाइकस्पिड वॉल नंबर 1, ट्राइकस्पिड वॉल नंबर 2 एंड कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द वेंट्रिकल, तीनों का हाथ है। यस सर। सो इट अराइज during closing, of bicuspid and tricuspid। इन दोनों को हम बोलते हैं एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल, क्योंकि कभी कभी क्वेश्चन बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड छोड़ के एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल के हिसाब से क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आई थिंक आपको आंसर करने आना चाहिए। यस सर। सो दे अराइज ड्यूरिंग द क्लोजिंग ऑफ बाइकस्पिड ट्राइकस्पिड, इनको हम एक साथ एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल, एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल बोलते हैं। इसके साथ साथ क्लोजिंग ऑफ वेंट्रिकल्स ऑल्सो, या वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन के वक्त भी ये आवाज आती है। मतलब ये वेंट्रिकल्स के कॉन्ट्रैक्शन का भी इसमें हाथ है ये साउंड को प्रोड्यूस होने में। यस सर। सो मैं लिखता हूं एंड, सॉरी ये एंड ऐसा होगा, एंड वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन। आई थिंक ये पर्टिकुलर पार्ट आपको क्लियर हो गया है। अब हम लोग ये डब साउंड सीखने की कोशिश करते हैं कि ये डब साउंड किस वजह से आता है। डब साउंड तब आता है जब देयर इज अ सेमीलुनर वॉल क्लोज होता है, ड्यूरिंग द क्लोजिंग ऑफ सेमीलुनर वॉल। यस सर, इज दैट इट? ये जो आवाज होती है जिसको हम प्यार से लब बोलते हैं, ये 0.15 सेकेंड का होता है। सो ये नंबर 1 पॉइंट है, ये नंबर 2 पॉइंट है, ये नंबर 1 पॉइंट है, ये नंबर 2 पॉइंट है, एंड वी मूव ऑन टू नंबर 3 पॉइंट। यस सर। तो ये जो आवाज होती है दिस पर्टिकुलर लब साउंड, इट इज ऑफ 0.14 नहीं, it's 5 only, 0.15 सेकेंड के लिए होती है। मतलब और ये जो होती है 0.1 सेकेंड के लिए होती है। इसका मतलब क्या होता है, ये 0.15 है, दिस इज गोइंग टू बी 0.15, मतलब ये लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए कंपेयर टू दिस। यस सर। तो मैं यहां पे लिख देता हूं ब्रैकेट में, इट इज लॉन्ग ड्यूरेशन। वेरी गुड, मुझे समझ में आ गया। और ये 0.1 सेकेंड ही है, मतलब इट इज शॉर्ट ड्यूरेशन। यस सर, इट इज शॉर्ट ड्यूरेशन। ये लॉन्ग ड्यूरेशन है और ये शॉर्ट ड्यूरेशन। आई थिंक दिस कॉन्सेप्ट इज वेरी वेरी क्लियर। नंबर 4 पॉइंट हम लोग बात करते हैं। नंबर 4 पॉइंट में हम ये डिस्कस करेंगे कि किसकी आवाज में ज्यादा दम है। आवाज में आवाज है, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये जो लब साउंड आता है ना, ये लो पिच वॉइस है। लो पिच वॉइस और हाई पिच वॉइस में डिफरेंस क्या है? लो पिच वॉइस मतलब आवाज में आवाज कम है, और हाई पिच वॉइस का मतलब होता है आवाज में आवाज है। यस सर। तो यहाँ पे हमको लिखना है ये लो पिच्ड वॉइस है, ये लो पिच्ड है, और ये हाई पिच्ड है। यस सर। सो इट इज लो pitched and it is
हाई पिच। आई थिंक ये दोनों कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए हैं। इज दैट क्लियर? तो देयर इज वन मोर पॉइंट, और वो पॉइंट है कि जब हम अगले लेक्चर में बात करेंगे ईसीजी के बारे में। ईसीजी वो क्या होता है? पी क्यू आर एस टी, ये वेव होते हैं। यस सर। ईसीजी इलेक्ट्रॉन कार्डियोग्राफी। यस सर। तो इलेक्ट्रॉन कार्डियोग्राफी एक मशीन का नाम है। जब हम हार्ट बीटिंग होती है तो उसमें वेव्स उठते हैं। वेव जैसे समुद्र के पास जाएंगे तो उसमें वेव आते हैं, और सुनामी आने वाली है तो अलग तरीके से वेव आएंगे, तो उसकी हाइट, उसका मैग्नीट्यूड थोड़ा अलग होगा। एकदम क्लियर है? इज दैट क्लियर? तो जब हार्ट अटैक आने वाला रहता है या हार्ट में डिफेक्ट आ गया है तो ये वेव बदलते हैं। यस सर। तो हमारे हार्ट में भी वेव्स होते हैं। उन वेव को हम ईसीजी नाम के टॉपिक में पढ़ते हैं, जो कि आई थिंक हमारा अगला क्लास होगा। यस सर। इज दैट क्लियर? सो उसमें ना PQRST वेव होते हैं, और लब साउंड जब निकलता है उस समय हमारा जो ईसीजी होता है, लब साउंड इंडिकेट करता है R wave. It indicate R wave, and dub sound indicate T wave. It indicate R wave and it indicate T wave. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, और आई थिंक इस समय आपके लिए आपको ये समझाना थोड़ा सा मुश्किल है, R wave और T wave। लेकिन जब आप ECG सीख लेंगे तो आप ऑटोमेटिकली सीख लेंगे कि मतलब ये एग्जैक्टली में क्या है। इज दैट क्लियर? पक्का? सो इसमें जो P wave होता है ना, वो एक्टिव सिस्टोल इंडिकेट करता है। यस सर। क्यू नीचे जाता है, आर एस और फिर बाद में टी। तो ये जो आर वेव है ये वेंट्रिकुलर सिस्टोल इंडिकेट करता है, और इस समय जब लब साउंड होता है तो वेंट्रिकल सिस्टोल करता है, और इसीलिए तो बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड क्लोज होता है, और इनके क्लोज होने से ही ये आवाज आती है। तो आर वेव बेसिकली वेंट्रिकुलर सिस्टोल इंडिकेट करता है, या वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन है। और इसके बारे में देखिए यहाँ पे लिखा भी है मैंने, वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन। इसके बारे में और भी डिटेल, ये वेव के बारे में और भी डिटेल आप ईसीजी में सीखेंगे। यस सर। सो फिलहाल आप इतना ही सीखिए, और इतना इंफॉर्मेशन इस पर्टिकुलर टॉपिक के लिए सफिशिएंट है। यस सर, सफिशिएंट है। अब हम आगे जाते हैं कि ये सब क्यों करना, मतलब क्यों मुझे हार्ट की आवाज सुननी है। यस सर। स्टेथोस्कोप लगा के हमको हार्ट की आवाज क्यों सुननी है। यस सर। तो हमारी एनसीईआरटी, प्यारी वाली एनसीईआरटी ने अपने आखिरी स्टेटमेंट में, आपके पैराग्राफ में, आखिरी पैराग्राफ में, मतलब एक आखिरी इस पर्टिकुलर पैराग्राफ की आखिरी लाइन में लिखा हुआ है, हार्ट साउंड हैज अ क्लिनिकल सिग्निफिकेंट, और ये लाइन बता के वो आपको छोड़ देते हैं। अब ये लाइन का मतलब मैं आपको बताने जा रहा हूं। हार्ट की जो आवाज होगी वो बदलेगी अगर ये वॉल्व का स्ट्रक्चर बदलेगा या इसका बिहेवियर बदलेगा। अगर इस वॉल्व में छेद हो जाता है या ये वॉल्व खराब हो जाता है ना, जब से पैदा हुए हो तब से ये वॉल्व काम करता है। इज दैट क्लियर? तो अगर ये वॉल्व खराब हो जाता है, कोई भी वॉल्व, बाइकस्पिड, ट्राइकस्पिड, सेमिलुनर वॉल्व, यस सर, तो आपको क्या लगता है ये आवाज लब डब लब डब लब डब लब डब लब डब, ये जो आवाज है ये बदलेगी या सेम रहेगी? ऑब्वियसली ये आवाज बदलेगी। अगर मैं आपको पढ़ा रहा हूं, अगर मुझे सीवियर सर्दी जुकाम हुआ है, सीवियर वाला या नॉर्मल वाला भी हुआ है, तो वो मेरी आवाज में रिफ्लेक्ट होगा या नहीं होगा? मैं इस समय नॉर्मल हूं, गॉड ब्लेस मी। यस सर, मैं इस समय नॉर्मल हूं तो मेरी आवाज नॉर्मल है। अगर मुझे सर्दी खांसी जुकाम हो जाती है तो मेरी आवाज में वो इफेक्ट आएगा। अब छोटा सा मेरी आवाज में डिफेक्ट आएगा, वो इफेक्ट जो भी है नजर आएगा। तो हार्ट में भी अगर डैमेज हुआ तो ये साउंड में चेंजेस आएंगे या नहीं आएंगे? वेरी गुड, आएंगे। अब किस साउंड में चेंज आएगा, लब में आएगा कि डब में आएगा? ये डिपेंड करता है कि कौन से वॉल्व में डैमेज है। यस सर, है ना? अगर बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड में डैमेज है तो ये आवाज अपना रंग रूप बदलेगी, मतलब आवाज का तो रंग नहीं होता है बट अपना पिच बदलेगी, लब, यस सर, कुछ तो वो साउंड में चेंजेस आएंगे। यस सर। लेकिन अगर सेमिलुनर वॉल्व डैमेज होता है तो ये जो आवाज है जिसको हम बोलते हैं डब, ये आवाज में चेंजेस आएंगे। क्या पढ़ाते हो, मुझे भी समझ में आ जाते हो। यस सर, एग्जैक्टली।
तो आपको ऐसा समझना है, मोस्ट ऑफ द जो कंडीशंस होते हैं वो डिफेक्ट इसमें आता है। यस सर, इसमें क्यों आता है, आप ऐसा क्यों पूछ रहे हैं कि इसमें आता है? क्योंकि ये सेमिलुनर वॉल्व है, ये थोड़ा सा कमजोर वॉल्व है। यस सर, आपको मालूम ही है, मैंने जब हार्ट का स्ट्रक्चर पढ़ाया था, यस सर, हर लेक्चर में हार्ट का स्ट्रक्चर ही आएगा, हार्ट का पढ़ा दी तो हार्ट के स्ट्रक्चर में मैंने पढ़ाया था आपको, बाइकस्पिड वॉल और ट्राइकस्पिड वॉल ना नीचे एक धागे से जुड़े हुए, वो धागे का नाम है कोऑर्डिनेट टेंडिने। क्या नाम है? और वो कोऑर्डिनेट टेंडिने पप्पी लाहिरी मसल्स, पैपिलरी मसल से जुड़ा हुआ है। सो दे आर वेरी टाइट और स्टिफ है वो। यस सर, लेकिन सेमिलुनर में न वो धागे हैं, ना इसको किसी पैपिलरी पप्पी लाहिरी मसल से या पैपिलरी मसल्स का इसको कोई सपोर्ट है। डू यू अंडरस्टैंड? तो इसके फटने के चांसेस, इसके ब्रेक होने के चांसेस थोड़े ज्यादा हो सकते हैं। यस सर, हो सकते हैं, पक्का। तो हम लोग जा रहे हैं सिग्निफिकेंट सीखने। सिग्निफिकेंट मैंने आपको ओरली एक्सप्लेन कर दिया हुआ है। सो इफ देयर इज अ डिफेक्ट इन द वॉल, तो मैं एक्सप्लेन कर देता हूं क्लिनिकल सिग्निफिकेंट। तो क्लिनिकल सिग्निफिकेंस, क्लिनिकल सिग्निफिकेंस के बारे में जा रहे हैं हम लोग बात करते हैं। इफ देयर इज अ डिफेक्ट इन द वॉल, it will be seen in the, it will be observed in the sound of the heart. If there is a damage to any wall, किसी भी वॉल में अगर कोई भी डैमेज आता है, तो that defect in the wall can be result in change in the sound. यस सर, वो जो डिफेक्ट है वो हार्ट के साउंड में आ जाएगा। यस सर, तो आई थिंक दिस पर्टिकुलर पार्ट इज वेरी वेरी क्लियर और सभी को ये पार्ट समझ में आ गया। अब हम आगे बढ़ते हैं कि डिफेक्ट कहाँ हो सकता है। डिफेक्ट दोनों में हो सकता है। यस सर, डिफेक्ट कैन बी इन साउंड नंबर 1 और साउंड नंबर 2। साउंड नंबर 2 में डिफेक्ट आता है अगर आपको कोई भी बीमारी हो गई है, जैसे कि रूमेटिक फीवर। अगर आपको रूमेटिक फीवर हो गया है, ये रूमेटिक फीवर एक काइंड ऑफ फीवर है, ये बीमारी का नाम है। इस बीमारी में आप में के बॉडी में इन्फ्लेमेशन हो जाता है, जॉइंट्स का इन्फ्लेमेशन हो जाता है, आपके टिश्यू का, बॉडी के अलग टिश्यू का इन्फ्लेमेशन हो जाता है, और इसमें ब्लड वेसल्स में इन्फ्लेमेशन आ जाता है, और इस समय वॉल, ये जो सेमिलुनर वॉल है उसमें भी डैमेज आ सकता है। यस सर, देन देयर इज अ सेकंड बीमारी जो आपको पता होना चाहिए, जिसमें सेमिलुनर वॉल डैमेज हो सकता है, एंड दैट बीमारी इज कॉल्ड सिफिलिस। सिफिलिस आपके सिलेबस में है, यूनिट नंबर 6 में है, 12th में पहले यूनिट में है, 12th के पहले यूनिट में। ये एक टाइप ऑफ एसटीडी है। एसटीडी मतलब सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज। ट्रिपोनोमा पैलिडियम नाम के बैक्टीरिया से ये बीमारी हो सकती है। यस सर, इज दैट क्लियर? सो देयर इज अनदर बीमारी कॉल्ड सिफिलिस। ये बीमारी में भी, इस बीमारी में भी आपका जो सेमिलुनर वॉल है वो डैमेज हो सकता है। इट इज एसटीडी। एसटीडी का मतलब होता है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज। इट इज नथिंग बट द सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है, जो आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए। तो अगर आपको ये बीमारी हो सकती है, इसके अलावा भी कुछ बीमारियां होती होंगी, यहाँ पे हमने आपको 2 बीमारी के बारे में एग्जाम्पल बताया हुआ है। सो साउंड वन में इफ डिफेक्ट इन सेमिलुनर, सॉरी,
डिफेक्ट इन बायकस्पिड वॉल्व एंड ट्राइकस्पिड वॉल्व। यस सर। तो साउंड विल चेंज, साउंड विल चेंज, इसमें आवाज बदल जाएगी, है ना। और साउंड टू कब बदलेगी? व्हेन देयर इज अ डिफेक्ट इन सेमी लूनार वॉल्व। सेमी लूनार वॉल्व, जब सेमी लूनार वॉल्व में डिफेक्ट आएगा तो ये हो जाएगा। यस सर। सो रूमेटिक फीवर, सिफिलिस, एसिडी, ये हो गया। अब मोस्टली कैसी आवाज आती है? तो इस कंडीशन में आपको लप्श लप्श, अगर आपका सेमी लूनार वॉल्व डैमेज हो गया है तो लप्श लप्श, देखिए ऐसी आवाज आती है। लब साउंड तो बराबर आएगा। यस सर। देन श, लब, yes sir, is that clear? So there is a lapsh, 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 ऐसी आवाज आएगी। इस कंडीशन को हम हार्ट मर्मर भी कहते हैं। मर्मर मतलब मरो मरो। yes sir, is that clear? So this condition is also called heart murmur, हार्ट मर्मर, क्योंकि सेमिलुनर वॉल्व डैमेज हो रहा है तो आप ऐसे समझ लीजिए हार्ट ही मर रहा है। आई होप ऐसे समझ के ही नाम दिया होगा, बिकॉज ऐसा ही नाम है, हार्ट मर्मर। यस सर। तो मैं मीनिंग निकाल लेता हूँ कैसे भी, तो आप भी निकाल लीजिए। हार्ट मर्मर मतलब आपका हार्ट मर रहा है ऐसा, क्योंकि इसका सेमिलुनर वॉल्व डैमेज हो गया, क्योंकि इनको सिफिलिस या रूमेटिक फीवर या कोई और बीमारी हो गई है जिसमें सेमिलुनर वॉल्व डैमेज हो जाता है। बिल्कुल सही, आई थिंक मुझे समझ में आ गया है। तो इसका क्लिनिकल सिग्निफिकेंट है, इससे हमको पता चलता है कि बंदे के हार्ट में कौन से डिफेक्ट हैं, कहाँ पे डिफेक्ट है, उसका लोकेशन भी पता चल जाता है, तो हम आगे की कार्यवाही कर सकते हैं। यस, हम स्पेशल डॉक्टर कार्डियोलॉजिस्ट से हम जाके बात कर सकते हैं। फिलहाल आपको मुझे ऐसा लगता है कि ये पार्ट समझ में आ गया। मैं एक बार शॉर्ट में रिकैप कर लेता हूँ। जब आपकी हार्ट बीट करती है तो वो साउंड को प्रोड्यूस करती है। वो साउंड आप चेस्ट में कान रख के सुन सकते हैं या स्टेथोस्कोप है, ये ज्यादा बेटर है, वो सुनिए। हार्ट में साउंड दो टाइप की होती है, फर्स्ट हार्ट साउंड, सेकंड हार्ट साउंड। फर्स्ट हार्ट साउंड को लब बोलते हैं, ये इंडिकेट करता है आर वेव इन ईसीजी। ये डब साउंड है, ये टी वेव इंडिकेट करता है। ये तब होती है जब बाइकस्पिड, ट्राइकस्पिड और वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन होता है और बाइकस्पिड ट्राइकस्पिड क्लोज होता है। मैंने लिखा हुआ है ना, हाँ, क्लोजिंग ऑफ बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड। एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्व भी इसका नाम है, ये बिल्कुल मत भूलना क्योंकि कभी कभी सवाल ट्विस्ट करके आते हैं, है ना। 0.15 सेकंड का है, लॉन्ग ड्यूरेशन का है, ये लो पिच्ड है, ये 0.1 सेकंड का हाई पिच्ड है और सेमिलुनर वॉल्व के क्लोज होने से ये आवाज आती है। इसका क्लिनिकल सिग्निफिकेंस है, क्या सिग्निफिकेंस है? अगर आपको ये बीमारी हो गई है तो साउंड ट्यूब की क्वालिटी में चेंज आएगा। अगर आपको बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड डिफेक्टिव हो गया है तो साउंड विल बी चेंज, लब साउंड चेंज हो जाएगा। यस, तो इस तरीके से ये पार्ट किया जाता है। तो मेरे ख्याल से ये टॉपिक आपको क्लियर हो गया है। इसको मर्मर बोलते हैं। मर्मर मतलब मरना भी होता है और मर्मर मतलब आवाज धीरे धीरे बोलते हैं, है ना। अगर आवाज ये क्लियर नहीं आ रही है तो हम जब भी पापा सो रहे हैं और मम्मी को आपसे अच्छे से स्लोली बात करना है तो आप जोर से बोलेंगे तो मम्मी बोलती धीरे धीरे बात करो। मर्मर मतलब स्लो तरीके से बात करना या आवाज स्लो करना, ऐसा। तो मर्मर का मतलब ये भी होता है और आई थिंक ये मीनिंग भी इसका हो सकता है। वीडियो नंबर 22 में हम हार्ट साउंड ये जो पार्ट है वो यहीं पे खत्म करते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।